दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे Realme 2 Pro को और उसके साथ साथ ही अनबॉक्सिंग के साथ साथ ही रिव्यू करेंगे, क्योंकि रिव्यू की बात इसलिए कर रहा हूँ, ये फोन ऑलरेडी 3 दिन हो गया है, क्योंकि ये फोन जब ऑर्डर हुआ था तो मैं नहीं था अनबॉक्सिंग करने के लिए, तो इसलिए बोल रहा हूँ अनबॉक्सिंग के साथ साथ ही फोन की रिव्यू होंगी। तो दोस्तों देखते रहिए इस वीडियो को पूरी लास्ट तक, शायद आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ और वीडियो को पूरी लास्ट तक देखिए। मेरा नाम है समीर और आप देख रहे हो समीर टेकी चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये फोन को फिलहाल मैंने ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट से, जैसे कि पहली बार भी ऑर्डर किया था। सारी फोन में फ्लिपकार्ट या अमेजन से ऑर्डर करता हूँ, क्योंकि उनका जो सर्विस होता है वो अच्छी ही होता है। तो ये फोन मैंने ऑर्डर किया था तकरीबन आज तो 15 तारीख है, तकरीबन मैंने 10 तारीख ऑर्डर किया था। 2 दिन के बाद ही अपने ये फोन को डिलीवरी हुआ मुझे। तो बॉक्स खोलते ही मुझे सामने आप फोन देख पाएंगे। फोन इसी तरह रैप में आता है, एक प्लास्टिक रैप में, और नीचे आपको बिल वगैरह मिल जाता है, शिपिंग बिल वगैरह। तो बॉक्स को जैसे ही ओपन करते हैं तो ओपन करते ही बॉक्स के अंदर आपको मिल जाएगा ऊर्जा भाई। तो बॉक्स के अंदर आपको ये ऊपर से जैसे कि देख पा रहे हो, ये मिल जाएगा आपको एक कवर और ये फोन मिल जाएगा। इसके अंदर क्या है तो अगर इसके अंदर की बात करें तो इसमें आपको एक प्लास्टिक कवर मिल जाएगा। हाँ, एक प्लास्टिक कवर है। इसके अंदर की बात करें तो इसके अंदर कुछ नहीं है, कुछ डॉक्यूमेंटेशन वगैरह और यूजर गाइड वगैरह। तो रखते हैं इसको एक बार साइड में और बात करते हैं इसके अंदर और कुछ नहीं है, और शायद इसमें के सिम इजेक्टर टूल है। और बात करें फ़ोन की तो इसके अंदर आपको फ़ोन मिल जाता है इसी तरह। तो देखते हैं इसके अंदर और क्या है। एक चार्जर है जो कि है USB 2 माइक्रो USB केबल। टाइप सी अगर हो जाता तो बेहतर होता, लेकिन टाइप सी ये नहीं है, माइक्रो USB केबल है। ये इसी तरह आता है, इस तरह एक प्लास्टिक रैप में आता है। तो निकालते हैं इसको। और ये एक वाटर ड्रॉप नॉच है। तो पीछे की बात करें तो पीछे आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है और कार्बन पॉलीमर मिल जाता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो रिफ्लेक्ट कैसी हो रही है। और पीछे डुअल कैमरा है और सिंगल फ्लैश यानी कि सिम ट्रे है और वॉल्यूम अप एंड डाउन बटन है। और ऊपर आपको वाटर ड्रॉप नॉच के साथ साथ ही मिल जाता है कुछ सेंसर वगैरह, और आपको भी मिल जाता है बस एक कैमरा मिल जाता है। ऊपर की तरफ एक सेकेंडरी माइक्रोफोन मिल जाता है, क्योंकि सेकेंडरी माइक्रोफोन Realme 2 में नहीं था, Realme 1 में भी नहीं था। तो इसमें Realme 2 Pro में सेकेंडरी माइक्रोफोन दे दिया है नॉइज कैंसलेशन के लिए। तो अगर नीचे की बात करें, नीचे आपको एक स्पीकर ग्रिल मिल जाता है और उसके साथ साथ ही आपको मिल जाता है जो माइक्रो USB चार्जिंग पॉइंट, और उसके साथ एक माइक और 3.5 mm जैक हेडफोन मिल जाता है। और पीछे लिखा है सेम थिंग Realme। तो अगर फ़ोन की बात करें, ये फ़ोन ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, ऑलरेडी ये 3 दिन हो चुका है फ़ोन को ओपन करते हुए, तो यूज़ करते हुए भी 3 दिन हो चुका है। तो फ़ोन बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप देख रहे हो। तो ऊपर एक वाटर ड्रॉप नॉच मिल जाता है बहुत ही खास तरीके से। तो मतलब डिस्प्ले की बात करें तो ये बढ़िया मतलब अच्छी क्वालिटी का डिस्प्ले है। तो इसमें साथ साथ आपको जो कैमरा क्लैरिटी की बात करें तो कैमरा क्लैरिटी आप देख लीजिए, कैमरा क्लैरिटी भी कितना अच्छा है। दोस्तों कैमरा क्लैरिटी की अगर बात करें तो इसी तरह देखिए कैमरा क्लैरिटी, तो आपको इसी तरह दिखाई दे रहा है। मतलब कैमरा क्लैरिटी जो है वो बहुत ही अच्छा है। दोस्तों अगर डिस्प्ले की बात करें तो इसमें आपको 6.3 इंच की डिस्प्ले मिल जाता है, और उसके साथ जो कैमरा डुअल कैमरा है, डुअल कैमरा की बात करते हैं ना, तो इसमें एक 16 मेगापिक्सल कैमरा और उसके साथ ही 2 मेगापिक्सल कैमरा मिल जाता है। और फ्रंट कैमरे की बात करें तो फ्रंट कैमरा इसमें आपको 16 मेगापिक्सल की मिल जाता है। और इसका जो कलर OS वर्जन है वो वर्जन 5.2 है। एंड्रॉइड वर्जन इसका 8.1.0 यानी कि एंड्रॉइड किटकैट वर्जन ओरियो है। तो प्रोसेसर की बात करें तो इसमें प्रोसेसर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 660 ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिल जाता है। और रैम की बात करें तो इसमें भी 4 GB रैम और 64 GB जो स्टोरेज होती है वही मिल जाता है। तो इसमें और कुछ खास नहीं है। जो एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल 5 सितंबर 2018 है, यानी कि इतनी अच्छा नहीं, इतनी भी बुरा भी नहीं। तो अगर बात करते हैं इसकी प्राइस की तो बॉक्स में मेंशन है 14,990 रुपया, लेकिन ये आपको 13,000 समथिंग पे मिल जाएगा। तो ये मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। अगर आपको फ़ोन चाहिए तो फ्लिपकार्ट से आप ऑर्डर कर सकते हैं, लेकिन ये हालांकि अभी अवेलेबल नहीं है। तो आपको फ्लैश सेल इसका स्टार्ट होने वाला है, तो ये आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाए। फ़ोन ऑर्डर करना चाहते हैं तो जाके ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये फ़ोन हालांकि यूज़ करते हुए 3 दिन हो चुका है, तो ये मैं लगभग डेली यूज से फ़ोन को करता हूँ। तो अगर फ़ोन की बात करें तो बैटरी इसमें आपको 3535 mAh बैटरी मिल जाता है। तो 35,000 mAh जो बैटरी है वो बहुत ही अच्छा है। और इसका जो प्रोसेसर के साथ क्वालकॉम स्नैपड्रैगन प्रोसेसर जो 660 प्रोसेसर है, इसके साथ ही आपको बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस देता है। अगर फ़ोन की बात करें तो फ़ोन बहुत ही बढ़िया अच्छा है। अगर आप फ़ोन लेना चाहते हो, खरीदना चाहते हो तो फ़ोन खरीद सकते हैं। ये फ़ोन बहुत ही बढ़िया अच्छा है।
डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो फ़ोन आप खरीद सकते हैं। दोस्तों ये थी ये फ़ोन के बारे में कुछ बातें। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह की वीडियो रोज लेकर आता रहता हूँ। तो फिलहाल दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो।